है दोस्तों, ये है टीवीएस एंड्रॉक। तो इसका क्लास से साउंड आ रहा है, तो इसका क्लास से जो साउंड आ रहा है वो हम ठीक करेंगे। तो चलिए मेरे साथ देखते रहिए वीडियो। तो इसका क्लास का कवर हम खोल दिया। तो ये जो क्लास है, क्लास शू भी हम खोलेंगे, क्लास बाटी खोलेंगे पहले। ये 17 नंबर नाट है, तो बोल्ट है, ये इसको हम खोल दिया। और यहाँ पे देखिए ये क्लास का शू दिख रहा है अभी। तो इसका क्लास का शू जो है उसको पूरा हम साफ़ करेंगे, वॉश करेंगे, माने साफ़ कर देंगे सीरीज से। सीरीज से साफ़ करना पड़ता है इसको, वॉश वॉश कुछ भी नहीं करना चाहिए, तेल उल कुछ भी नहीं डालना चाहिए इसमें। तो ये देखिए ये पूरा क्लीन कर रहे हैं हम। तो ये पूरा जब क्लीन हो जाएगा तब इसको हम फिटिंग करेंगे। और इसका और दो चार काम है, हाँ, जिसके वजह से ये क्या होता है, साइड एक्शन देने से गाड़ी का थोड़ा साउंड अलग हो जाता है, थोड़ा अलग सा एक साउंड करता है। जब सीधा रहता है तब साउंड नहीं करता है, जब साइड एक्शन देने से थोड़ा गाड़ी का साउंड एक अलग सा आवाज़ आता है। तो वही आवाज़ हम ठीक कर देंगे। चलिए देखिए क्या क्या करते हैं अभी। ये घिस लिया, इसको भी घिस दिया। तो अभी इसका जो पूरा क्लास असेंबली जो है उसको हम निकाल देंगे। इसको निकाल के क्या करेंगे, इसका पूरा क्लास असेंबली को हम ग्रीजिंग कर देंगे। ग्रीजिंग करने से ये पूरा अच्छा बन जाता है, आवाज़ कुछ भी नहीं रहता है। तो चलिए देखिए कहाँ कहाँ पे हम ग्रीजिंग करते हैं। इसका जो यहाँ पे एक बेयरिंग होता है, इसमें बेयरिंग भी ग्रीज करने का हम, ग्रीजिंग का ये पूरा सूख जाता है। तो सूख जाने से ये पूरा साउंड करने लगता है। तो यही सब थोड़ा सा साउंड के लिए क्या करता है, इसका बेल, इसका क्लास का गुटी, क्लास का शू, ये सब चेंज कर दे। ये सब चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए हम इसमें पूरा ग्रीजिंग कर दिया। और ग्रीजिंग जब करोगे तो कैस्ट्रॉल का ग्रीज होना चाहिए, या तो मुतुल का ग्रीज होना चाहिए। ये बहुत अच्छा है ग्रीज, कैस्ट्रॉल का सबसे अच्छा होता है। ये देखिए ये हमने ग्रीजिंग कर दिया। ग्रीजिंग करने के बाद इसको अंदर घुसा दिया। तो अभी इसका जो क्लास बाटी है, क्लास बाटी को थोड़ा सीरीज मार दिया हमने। तो सीरीज मार देंगे, सीरीज हल्का सा मारना चाहिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा सिर्फ क्लीन होना चाहिए। तो क्लीन करके इसका अभी बोल्ट हम टाइट कर देंगे। ये देखिए इसका बोल्ट हो गया, अभी टाइट हो जाएगा। ये कैंची बुलर से पकड़ेंगे और सॉकर वेब के मदद से इसको थोड़ा टाइट कर देंगे। तो ये हो गया टाइट। तो इसको अभी क्या करेंगे, इसका जो ये यहाँ पे एक बेयरिंग का जगह होता है, ये इसको थोड़ा खींचना चाहिए सीरीज से। थोड़ा सूख गया था, इसको खींच दिया। और यहाँ पे भी ग्रीजिंग कर देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे एक बेयरिंग होता है, उसके वजह से ज़्यादा साउंड करता है। तो वहाँ पे भी हम ग्रीजिंग कर दिया। पूरा क्लास कवर में भी ग्रीजिंग कर दिए। एयर फिल्टर होता है एक, इसमें बहुत धूल जमा था, उसको भी साफ़ कर दिया। धोने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ साफ़ करके आराम से घुसा दीजिए। ये घुसा दिया। तो अभी इसका क्लास कवर फिटिंग कर देंगे। क्लास कवर का ऊपर का एक बोल्ट और नीचे का बीच में, तो दोनों को बैठा के थोड़ा टाइट करना चाहिए। टाइट करने के बाद उसके बाद जितना भी बोल्ट है सबको फिटिंग करो, क्योंकि एक साइड एक वाला इसको पहले टाइट करोगे तो क्लास कवर फट सकता है, वह टूट सकता है। तो चलिए इसका तो हो गया फिटिंग। तो अभी इसको अभी क्या करेंगे, पूरा स्टार्ट करके दिखाएंगे आप लोगों को। तो चलिए। और इसका स्टार्ट करने के बाद क्या हुआ, इसका क्लास एक्सलेटर जो केबल होता है वो भी टूट गया था। तो एक्सलेटर केबल लगाने का भी टेक्निक होता है, वो भी दिखाएंगे। ये हो गया सब टाइट। एयर फिल्टर का नट भी खोला था हमने, तो इसको भी टाइट कर दिया। ये देखिए गाड़ी को अभी स्टार्ट करेंगे। ये कर दिया स्टार्ट। तो ये तो हो गया टन टन। तो अभी इसका एक्सलेटर तार टूट गया था, तो एक्सलेटर तार कैसे फिटिंग करता है वो भी दिखाएंगे, ताकि ज़्यादा लास्टिंग करे। एक्सलेटर तार का जो होता है ना, ये थोड़ा ट्रायल मार के आ गए हम। तो अभी तो इसका क्या होता है, एक्सलेटर टूट गया था। तो एक्सलेटर तार जब भी आप लोग फिटिंग करेंगे तो इसमें आप लोगों को ऑयल देना चाहिए। ऑयल दे के आराम से, ऑयल दोनों तरफ से देना चाहिए। ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा अप डाउन करते रहो, तो ये क्या होगा, अंदर में आराम से ऑयल चला जाएगा। और देखिए ऐसे ही थोड़ा टाइम करना चाहिए, कम से कम 3-4 बार देना चाहिए ऑयल, पूरा फुल फुल करके 4-5 बार ऐसा देना चाहिए। ज़्यादा देने से अच्छा होता है, ताकि तब क्या होता है, ये ऑयल ऑयल में डूबे रहता है तार। इसका जो केबल है वो ऑयल में डूबा रहता है। ऑयल में डूबा रहने से क्या होता है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, बहुत दिन लास्टिंग भी देता है, अंदर में जंग भी नहीं लगता है। और यहाँ पे इस तरफ तो हो गया, अभी ज़्यादा नहीं चाहिए। तो अभी क्या करेंगे, हम दूसरी तरफ भी दे देंगे। ठीक है। और इसको लॉक करके यहाँ पे, और इस तरफ देना देंगे नीचे की तरफ, क्योंकि नीचे की तरफ भी ज़रूरत होता है। तो दोनों तरफ देने से क्या होता है, पूरा तार हमेशा तेल में डूबो रहता है।
अंदर मेरे पास जो पाइप में जो तेल होता है वो हमेशा तार तो डूबो रहता है वहाँ पे। तो डूबो रहने से क्या होता है, फ्री भी होता है। बहुत आप लोग को हल्का लगेगा, एक्सेलेटर बहुत फ्री रहेगा। ये अभी हम एक्सेलेटर को फिटिंग कर रहे हैं। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।